हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं। सबसे पहले आप सभी को हैप्पी नवरात्रि। मैं आप लोग को इस वीडियो में दिखाने वाले हैं पटना में कितना बारिश हुआ है। तो मैं आप लोग को इस वीडियो में दिखाने वाले हैं सड़क पे कितने पानी जमे हैं, और ये राजेंद्र नगर है। मैं आप लोग को इस वीडियो में दिखा रहा हूँ, पूरे आप लोग वीडियो जरूर देखें। पटना में सड़कों पे जमी हुई है पानी, करीब सड़क पे 3 फीट से प्लस हो चुकी है, पानी पूरे जम चुकी है। और देख सकते हैं आप लोग ये वीडियो, बहुत ज़्यादा पानी हो गई है। 72 घंटे से बारिश लगातार हो रही है और ये अभी भी हो रही है। मार्केट में जो सब्ज़ी 2 दिन पहले मिलता था केजी 20 रुपये केजी, अभी उस सब्ज़ी का दाम है 80 रुपये केजी। तो अभी हम परवल लाए हैं, परवल का दाम था 60 रुपये केजी, जो 3 दिन पहले हमें मिलते थे 20 रुपये केजी। तो अभी हम लाए हैं आधा केजी परवल, उसका दाम हुआ 30 रुपया। तो महंगाई भी बढ़ रहा है इस तरह का। पूरे पटना में पानी जमी हुई है, ना ही सड़क दिखाई देती है, ना ही नाला पता चलता कि कहाँ गड्ढा है और कहाँ सड़क है। इतना पानी जमी हुई है कि नाला भी दिखाई नहीं देता है और सड़क पे चलना मुश्किल हो गया है, इतना पानी जमी हुई है। आप लोग इस वीडियो देख रहे होंगे कितना पानी है। ये तो मेन सड़क है, और जो गली गली छोटा गली गली में जो सड़क है, उस गली में तो करीब कमर भर पानी आ चुकी है। पटना से 70% करीब स्टूडेंट अपने घर भी जा रहे हैं। 10 दिन के बाद फिर सभी स्टूडेंट पटना आएंगे अपने पढ़ाई करने के लिए। बहुत बारिश हो गई है, इसकी वजह से घर जा रहे हैं। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। थैंक यू।